अमेज़न रेन फॉरेस्ट, जहां हर कदम पर आपको लगता है कि आप किसी नई दुनिया में दाखिल हो गए हैं। अमेज़न को दुनिया के फेफड़े कहा जाता है। यहाँ दुनिया के सबसे बड़े सांप एनाकोंडा पाए जाते हैं। जहरीले मेंढक जिन्हें डार्ट फ्रॉग कहा जाता है, जिनके छूने से ही मौत वाक़ई हो सकती है। 100 से ज़ायद ऐसे कबाइल आबाद हैं जिनका जदीद दुनिया से कोई बराह रास्त राब्ता नहीं है। इन कबाइल के इलाकों में मुदाखलत सख्ती से ममनू है ताकि इनकी ज़िंदगी और फितरी रवानी मुतासर ना हो। तसव्वुर करें, आप एक ऐसी दुनिया की दहलीज पर खड़े हैं जहां हवा में नमी, पौधों की खुशबू और परिंदों की मदम सदाएं मिलकर एक ऐसा शहर तारी करती हैं जो आपने कभी महसूस नहीं किया। जहां हर कदम पर आपको लगता है कि आप किसी नई दुनिया में दाखिल हो गए हैं। हर दरख्त, हर पत्ता, हर आवाज़ जैसे आपसे कुछ कहना चाहती हो। कहीं दूर से एक नदी की मधम गुनगुनाहट सुनाई देती है, जैसे कुदरत की कोई लोरी। एक लम्हे के लिए यूं लगता है कि वक्त रुक गया हो और आप कुदरत की गोद में खामोशी से सांस ले रहे हों। हम बात कर रहे हैं एक ऐसी जादुई जगह की जो सिर्फ ज़मीन पर एक मुकाम नहीं बल्कि एक मुकम्मल कायनात है। दुनिया के सबसे बड़े, सबसे घने और सबसे पुरअसरार जंगल की अमेज़न रेन फॉरेस्ट। ये वो जगह है जहाँ इंसान की तख्लीक से पहले फितरत हुक्मरान थी। हर दरख्त एक राज छुपाए बैठा है, हर परिंदा एक नगमा सुनाता है और हर कदम एक नई दरियाफ्त की तरफ ले जाता है। अमेज़न एक ऐसा जंगल नहीं जो सिर्फ दरख्तों, जानवरों और पानी से बना हो। ये ज़मीन का जिंदा दिल है जो दिन रात धड़कता है, सांस लेता है और ज़िंदगी बांटता है। ये वो जगह है जहाँ फितरत ने अपने सबसे खूबसूरत, सबसे ताकतवर और बाज़ औक़ात सबसे खौफनाक रूप दिखाए हैं। यहाँ की बारिश, यहाँ की खामोशी, यहाँ की चीखें और यहाँ का सुकूत, सब कुछ अपने अंदर कहानियाँ समोए हुए है। ये वो मुकाम है जहाँ इंसान सिर्फ एक मेहमान है, खामोश, पुरअसरार लेकिन हर पल जिंदा, और मेज़बान है खुद कुदरत। अमेज़न रेन फॉरेस्ट जनूबी अमेरिका के 9 ममालिक में फैला हुआ है, जिनमें ब्राज़ील, पेरू, कोलंबिया, वेनेजुएला, एक्वाडोर, बोलिविया, गियाना, सोरीना और फ्रेंच गियाना शामिल हैं। इनका सबसे बड़ा हिस्सा ब्राज़ील में है और ये जंगल तकरीबन 70 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है। अमेज़न को दुनिया के फेफड़े कहा जाता है क्योंकि ये जंगल हर साल 20% से ज़ायद ऑक्सीजन पैदा करता है। यहाँ के दरख्त कार्बन डाइऑक्साइड को जज़ब करते हैं और हमें वो ऑक्सीजन फराहम करते हैं जो हम सांस में लेते हैं। अमेज़न सिर्फ एक जंगल नहीं बल्कि ज़िंदगी का खजाना है। यहाँ 40,000 से ज़ायद पौधों की अक़साम, 400 से ज़ायद ममालिया जानवर, 1300 से ज़ायद परिंदे, 3000 से ज़ायद मछलियाँ और हज़ारों की तादाद में कीड़े और रेंगने वाले जानवर पाए जाते हैं। जैगवार, एनाकोंडा, ब्लू मकाओ, टोकन, डार्ट फ्रॉग और न जाने कितने अनोखे जानवर इस खित्ते के मकीन हैं। अमेज़न में सिर्फ खूबसूरती नहीं बल्कि खतरा भी है। यहाँ दुनिया के सबसे बड़े सांप एनाकोंडा पाए जाते हैं। जहरीले मेंढक जिन्हें डार्ट फ्रॉग कहा जाता है, जिनके छूने से ही मौत वाक़ई हो सकती है। छोटे मगर खतरनाक कीड़े जैसे बली एंट, जिनका काटना नाकाबिले बर्दाश्त दर्द पैदा करता है। लेकिन ये सब खतरात भी इस जंगल की कशिश को कम नहीं करते बल्कि इसे मजीद पुरअसरार बनाते हैं। अमेज़न दरिया, अमेज़न रेन फॉरेस्ट की रगों में दौड़ने वाला खून है। ये दुनिया का दूसरा तवील तरीन दरिया है और इसके हज़ारों मुआविन नदी नाले जंगल को सैराब रखते हैं। अमेज़न दरिया का बहाव इतना ज़्यादा है कि दुनिया के किसी भी दूसरे दरिया से ज़्यादा पानी समंदर में ले जाता है। आज भी अमेज़न के गहरे और दूर दराज इलाकों में 100 से ज़ायद ऐसे कबाइल आबाद हैं जिनका जदीद दुनिया से कोई बराह रास्त राब्ता नहीं। ये कबाइल ना इंटरनेट जानते हैं, ना मोबाइल, ना शहरों की चमक दमक। इनकी दुनिया बस दरख्तों, दरिया और कुदरती वसाइल तक महदूद है। ये लोग कदीम ज़बानें बोलते हैं जिनमें से कई ज़बानें दुनिया में और कहीं नहीं मिलती। इनके रस्म और रिवाज नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हो रहे हैं, चाहे वो इलाज मुआलजे के तरीके हों या इबादत या शिकार का फ़न। ये कबाइल दरख्तों, जानवरों, सूरज, चाँद और पानी को मुकद्दस मानते हैं और कुदरत को एक जिंदा हस्ती की तरह पूजते हैं। सबसे हैरत अंगेज़ बात यह है कि ये लोग आज भी पत्थरों के हथियार, तीर कमान और कुदरती जड़ी बूटियों से अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात पूरी करते हैं। इनके घर मिट्टी, बांस और पत्तों से बने होते हैं और इनकी खुराक जंगल की पैदावार से हासिल होती है। इनकी जिंदगियों को देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे वक्त सदियों से वहीं रुका हुआ है। कोई घड़ी नहीं, कोई कैलेंडर नहीं, सिर्फ दिन और रात, सूरज और चांद के हिसाब से जिंदगी रवां-दवां है। बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत इन कबाइल के इलाकों में मुदाखलत सख्ती से ममनू है ताकि इनकी ज़िंदगी और फितरी रवानी मुतासर ना हो।
ताहम जंगलात की कटाई, गैर कानूनी कानकनी और माहौलियात की तबाही के बायस इन कबाइल का वजूद भी खतरे में है। ये कबाइल सिर्फ एक एंथ्रोपोलॉजिकल क्यूरियोसिटी नहीं बल्कि इंसानी तहजीब की जीती जागती खिड़कियां हैं जो हमें ये याद दिलाती हैं कि इंसान कुदरत के साथ हम आहंग होकर भी जिंदा रह सकता है, बल्कि शायद बेहतर तरीके से। अमेज़न का सफर किसी ख्वाब से कम नहीं लेकिन आसान भी नहीं। यहाँ रास्ते नहीं बल्कि नदी नाले, पैदल चलने के लिए कीचड़ और पौधों से अटे हुए जंगलात हैं और हर तरफ एक पुरअसरार खामोशी जो कभी परिंदों की आवाज़ों और कभी बंदरों की चीखों से टूटती है। सियाह आम तौर पर ब्राज़ील के शहर मानाउस से कश्ती के जरिए जंगल का सफर शुरू करते हैं। दिन के वक्त कुदरती रोशनी में जंगल के रंग निखरते हैं और रात को हर आवाज़ दिल दहला देती है। बदकिस्मती से अमेज़न आजकल कई खतरात की जद में है। दरख्तों की गैर कानूनी कटाई, कबायली इलाकों की तबाही, आग लगने के वाक़यात और गैर कानूनी कानकनी, इन सब चीज़ों ने अमेज़न के मुस्तकबिल को खतरे में डाल दिया है। अगर हमने अब भी इस जंगल की हिफाजत ना की तो शायद हमारी आने वाली नस्लें सिर्फ किताबों में ही इसका जिक्र पढ़ेंगी। अमेज़न में सुबह का मंजर कुछ ऐसा होता है जैसे कुदरत खुद दुआ कर रही हो। बादलों में लिपटा सूरज आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आता है, परिंदे जागते हैं, बंदरों की आवाज़ें गूंजती हैं और दरिया का पानी सूरज की रोशनी में चमकने लगता है। ये मंजर इंसान को अंदर से पुरसुकून कर देता है, गोया फितरत हमें खुद से जोड़ने आ गई हो। अमेज़न रेन फॉरेस्ट सिर्फ ब्राज़ील या जनूबी अमेरिका का नहीं, ये पूरी इंसानियत का असासा है। ये वो कुदरती खजाना है जिसके बगैर ज़मीन की सांसें रुक सकती हैं। अगर आपको कभी मौका मिले तो अमेज़न का सफ़र ज़रूर करें, लेकिन सिर्फ देखने के लिए नहीं, समझने के लिए, सीखने के लिए और बचाने के लिए।